अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह जी, क्या हाल है? आप ठीक हैं, खैरियत से हैं? आज मैं आपको इंतहाई तकलीफ दे मर्ज़ का इलाज बताने लगा हूँ। काली खांसी। काली खांसी जो है वो अक्सर लोगों को हो जाती है। वो काली खांसी की वजूहात जो है पहले उसको जान लेते हैं। ये आम खांसी होती है, वही जब हम खुश्क दवाएं मुसलसल इस्तेमाल करते हैं तो गले के जो है वो टिश्यूज़ हैं वो फट जाते हैं। गले के बाद इन टिश्यूज़ इंतहाई सेंसिटिव होते हैं, हसास होते हैं। तो फिर जब आप खांसी करते हैं तो ओह की आवाज़ आती है और इंतहाई तकलीफ़ होती है, खुराक की नाली के अंदर तक तकलीफ़ जाती है। तो इसकी जो वजूहात हैं वो ये हैं कि जब आम खांसी का इलाज सही तरीके से ना हो पाए और बहुत अरसा उसको गुजर जाए तो बाज़ दफ़ा खुश्क दवाइयाँ खा खा के, खुश्क ग़िज़ाएँ खा खा के आम खांसी ही काली खांसी के जो अंदर तब्दील हो जाती है। इसका इलाज मैं आपको बताने लगा हूँ। इंतहाई आसान इलाज है। आपने लेना है शहद 100 ग्राम, आपने लेनी है नौशादर 10 ग्राम और आपने लेनी है मिर्च, जो मिर्च स्याह है वो आपने मिर्च स्याह लेनी है, वो तकरीबन 20 ग्राम आप वो ले लें। और मिर्च सुर्ख मिर्च जो होती है, साबुत सुर्ख मिर्च, उसको पीस लें, वो भी आपने लेनी है तकरीबन 10 ग्राम। ये जितनी अज्जा मैंने बताए हैं ये सब अज्जा लेकर आप इनको बिल्कुल बारीक करने के बाद 100 ग्राम शहद के अंदर मिक्स कर लें। वो शहद आप सुबह दोपहर शाम 3 मरतबा छोटे बच्चों को उनकी खुराक के मुताबिक, थोड़ा बड़े जो है वो चाय वाली आधी चमची भी शहद वो चाट सकते हैं। इस शहद के अंदर ये चीज़ें मिक्स कर लें, काली मिर्च, सुर्ख मिर्च और नौशादर, ये 3 चीज़ें ये मिक्स करके आप इसको रख लें और आप इसको इस्तेमाल करें। पहले दिन ही इंशाल्लाह काली खांसी में आराम आना शुरू हो जाएगा, गला बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और ये मेरा नुस्खा आप उन लोगों को शेयर करें जो काली खांसी में बहुत अरसे से मुब्तला हैं, मुख्तलिफ दवाइयाँ कर कर के तंग आ चुके हैं। ये आपके किचन से इलाज है। अल्हम्दुलिल्लाह ये वो नुस्खा है जो मेरे वालिद साहब हज़ारों मरीज़ों पे इस्तेमाल करा चुके हैं। इसी तरीके से मैं इस्तेमाल कराता आ रहा हूँ। तो आप इसको इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा हासिल होगा। मुझे दुआओं में याद रखिएगा, इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा। सदका जारिया है, ताकि लोग जो है वो अगर इसका इलाज करा करा के तंग आ चुके हैं उनको भी जो है वो इस इलाज से फ़ायदा हासिल होगा इंशाल्लाह। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है आने वाले। मैं ऐसे ही आसान, सादा और सहल नुस्ख़ाजात आपसे शेयर करता हूँ जो हमारे मतलब पे हज़ारों लोगों को इस्तेमाल कराए जा चुके होते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।